मिक्सर का प्लग मेन लाइन में देकर रोटरी स्विच घुमाने पर इसमें साउंड प्रॉब्लम है, खरखर की आवाज़ कर रहा है। मिक्सर बॉडी का सभी पेज खोलकर मोटर को अलग कर लेंगे। देखिए इसी मोटर में साउंड प्रॉब्लम है, तो इसके बूश वाली जगह पर आयलिंग करेंगे। एक तरफ नहीं, दोनों बूश में आयलिंग करेंगे और आयल डाल लेने के बाद इसको घुमाकर फ्री कर लेंगे। यह फ्री तो है, लेकिन देखिए इसका शाफ्ट भी प्ले है, तो इसके लिए 10 नंबर पाना से इस नट को खोल लेंगे। धीरे धीरे इस बोल्ट को कस देंगे जितना शाफ्ट प्ले हो, और फिर इस नट को कस देंगे। देखिए यह मोटर ओके हो गया, तो फटाफट इसे बॉडी में कसकर चेक करेंगे। अब कपलर को इस तरह बैठाकर देखिए मिक्सी ग्राइंडर मोटर ओके।